हेलो फ्रेंड्स, देखिए आज हम आप लोगों के लिए क्या लेकर आए हैं। ये बताइए क्या है ये? एलिफेंट स्कूटी। ये देखिए, वाह कितना बढ़िया और शानदार है। ये चलता भी है। और दूसरी चीज क्या है ये बताइए क्या है? जेसीबी। इससे हम लोग क्या करते हैं? मिट्टी खोदते हैं। ये देखिए, और ये क्या है? ये है बस, शानदार बस। इससे हम लोग घूमने चलेंगे हैं? इससे कहाँ जाएंगे? ये भी आ गई। इसका तो ये कांच ही छूट गया था। ये ग्लास, ये क्या चीज है? साइड ग्लास। इसको यहाँ पर लगाएंगे, यहाँ पर लगेगा। कैसे लगता है भाई? बहुत बढ़िया। और ये क्या है? आप लोगों का फेवरेट जेसीबी। एक और जेसीबी तो है। ये क्या चीज है ये? जेसीबी। इसको ऐसे खोल सकते हैं, ये जैसे खुलेगा। हम लोग इससे क्या करते हैं? मिट्टी खोदते हैं। बहुत सही, ये रख दिया हमने। और भी है हमारे पास बहुत कुछ। दिखा दे आपको। ये है ट्रैक्टर। ये रहा। नहीं, इसको ट्रैक्टर नहीं बोलते, इसको बोलते हैं डंपर। क्या बोलते हैं? डंपर। ठीक है। और हमारे पास ये देखिए, ये क्या है? ये बताइए। कैंडी कार्ड। ये है कैंडी कार्ड। देखिए इसमें क्या क्या दिया हुआ है। ये क्या है? ये क्या चीज है? और ये क्या है? इसमें बहुत सारा चीज दिया हुआ है। और इसके अंदर क्या है भाई? और पूछे क्या? हाँ, ये क्या है? इसको तो हम बता ही नहीं पा रहे हैं। आप लोगों को पता है? आप लोग बताइए क्या चीज है ये? व्हीकल। सही बोले।